ये बताओ कहाँ से आप? शाहजहानपुर से। जो ये परेशानी आई थी तुम्हें और ये डॉक्टर साहब मैंने पीजीआई वगैरह सब कहीं दिखाया लखनऊ में, डॉक्टर ने सबने ऑपरेशन बताया। अच्छा, और कहाँ कहाँ दिखाया? बरेली दिखाया, शाहजहानपुर दिखाया, बाराबंकी दिखाया है। अच्छा। और लखनऊ पीजीआई दिखाया, विवेकानंद में दिखाया है, सब कहीं ऑपरेशन बताया। मतलब हर जगह दिखाती है? बहुत जगह दिखाया। एक आइडिया दे सकते हो आप कितना पैसा खर्च कर चुके हो? डॉक्टर साहब तुम 2 लाख रुपए 2 लाख रुपए। और आप काम कब से नहीं कर रहे? काम नहीं करते डॉक्टर साहब 1.5 साल से। 1.5 साल से? 1.5 साल से बेड रेस्ट भी चल रहे हैं? एक पैसे काम नहीं करते। करते क्या थे वैसे? वैसे काम तो खेती बाड़ी था गरीब में। सब कुछ करोगे जैसे 1.5 साल पहले करते थे ना, 1.5-2 साल पहले या 3 साल पहले, वो सब काम आप करोगे दोबारा? उम्मीद तो है बहुत। सब करोगे अब दोबारा? अब बैठने उठने में कोई तकलीफ हो रही है? तो बहुत आराम है। कहीं कोई तकलीफ हो रही है? बहुत आराम। ये कोई दर्द है? नहीं है। ये घुटनों में? बहुत आराम है। अब तो नहीं है घुटनों उठाओ कहीं भी? अब ठीक है? तो आप काम क्यों नहीं करोगे तुम? अब काम करेंगे। ऐसा तो नहीं है तुम्हारा दिल ही नहीं करता काम करने को? नहीं, अब आपने आदेश दिया करेंगे काम। सारा काम करोगे। 1.5 साल में कितने काम का नुकसान हुआ ये पता तुम्हें? अब साहब मजबूरी थी, नहीं कर पाया। 2 लाख रुपए तुमने खर्च कर दिया, कम से कम 5 लाख रुपए का तुमने काम नुकसान कर दिया। अब साहब मैं ऐसा हो गया तो खड़े होकर बाथरूम नहीं कर पाता तो काम कहाँ से करता। अच्छा, अब ये दौड़ के दिखाना, फिर खड़े होकर बाथरूम नहीं कर पाते, दौड़ के जाओ। आ जाओ। आपको चलने फिरने कोई परेशानी तो नहीं हो रही? नहीं। देखो ये तुम्हारे सामने, मैं तो नहीं जलवा रहा इनसे अपने आप। यही कह रहे हैं कि 1.5 साल से मैं बेड रेस्ट पे। उसके बाद में हर जगह का नाम बता रहे कि यहाँ मैंने दिखा दिया, 2 लाख रुपए मैंने लगा भी दिए। हर इंसान, हर डॉक्टर ने, जो भी डॉक्टर साहब थे उन्होंने सबने ऑपरेशन बोला। और खड़े होकर मैं टॉयलेट भी नहीं कर पाता था। बैठना तो अलग चीज है, बैठ भी नहीं पाते होंगे फिर तो है? बिल्कुल, जैसे बैठ जाते तो आराम मिल जाता, थोड़ा चले दर्द होने लगता है। अच्छा, ये दर्द होने लगता मतलब नहीं, खड़ा नहीं हो मिलता। खड़ा नहीं होगा। थोड़ा चलते दर्द शुरू हो जाता। ये बताओ, हमारे इलाज से खुश है? बहुत खुश है। आप तो कोई ऑपरेशन जरूरत नहीं है? नहीं, अभी तो कुछ नहीं है। उम्मीद तो बहुत है कि आप नहीं, इससे ज्यादा उम्मीद कर लोगे, बाकी ऊपर वाले से उम्मीद रखनी पड़ेगी। बहुत आराम है भैया, हम तो मतलब आपकी तरह, बाकी तो ऊपर वाले से उम्मीद रखनी पड़ेगी ना आपको। ठीक है, ठीक है, आप खुश रहे और आप सारा काम करें, कोई रोक टोक नहीं है हमारी तरफ से काम। ठीक है।